दोस्तों ये जो पक्षी मर गया है ना, इसकी वजह से ये बच्चा थोड़ा उनका मूड ख़राब हो गया। की पाखी एटा तो बच्चे का मूड ख़राब हो गया दोस्तों, क्योंकि ये पक्षी मर गया है। क्योंकि बच्चे को हमेशा पक्षी से प्यार होता है दोस्तों। खराब लगছে, कष्ट होच्छे? ठीक है दोस्तों, पक्षी मर गया है तो बच्चे को देख के खराब लगा। जंगल में आया था मछली पकड़ने के लिए, वहाँ पर हमारी टीम मछली पकड़ रहे हैं दोस्तों, और यहाँ पर पक्षी मरा पड़ा हुआ है। पाखीटा बेঁচে থাকলে ভালো হতো বাপা, হ্যাঁ?